I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. पिछली वीडियो में हमने बात की थी ह्यूमन एक्टिविटीज़ के बारे में कि कोई आदमी किस तरह से अपनी डेली लाइफ में अलग अलग काम करता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे बिजनेस के बारे में। ठीक है, जब हम प्रॉफिट कमाने के लिए और लोगों की हेल्प करने के लिए उत्पादन यानी प्रोडक्शन करते हैं और अपने प्रोडक्ट या सर्विस का विनिमय करते हैं या एक्सचेंज करते हैं तो उसे बिज़नेस कहा जाता है। यानी दोस्तों, एक बिज़नेस के दो एस्पेक्ट्स होते हैं, प्रोडक्शन और एक्सचेंज। ठीक है भाई, तो इसके आधार पर हम बिज़नेस को दो कैटेगरीज़ में बांट सकते हैं। पहली कैटेगरी जो है वो प्रोडक्शन करती है और उसे इंडस्ट्री कहते हैं, और जो दूसरी कैटेगरी है वो एक्सचेंज करती है और उसे हम कॉमर्स कहते हैं। ह्यूमन एक्टिविटीज़ को ध्यान में रखते हुए हम समझ सकते हैं कि लोग या यूँ कहिए कि कस्टमर किस तरह की चीज़ों का यूज़ करता है। इंडस्ट्री उन्हीं चीज़ों का प्रोडक्शन करती है। अब दोस्तों, इंडस्ट्री जो है वो चार तरह की होती है। पहली, एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज़। एक्सट्रैक्टिव का मतलब है निष्कर्षण। एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज़ प्राकृतिक संसाधनों का उत्पादन करती है जिसको बाद में अलग अलग तरीक़ों से यूज़ किया जाता है, जैसे मिनरल्स, प्लांट्स, ट्रीज़ और ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें। यानी सिंपली कहें तो एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्रीज जो है वो रॉ मटेरियल्स का प्रोडक्शन करती है। नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन इंडिया और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड दो इंडिया की बहुत बड़ी एक्सट्रैक्टिव कंपनीज़ हैं। हमारा दूसरा पॉइंट है, दूसरी इंडस्ट्री जो है वो है जेनेटिक इंडस्ट्री। दोस्तों, ये इंडस्ट्री जो प्लांट और एनिमल के मल्टीप्लाइंग और रिप्रोड्यूसिंग के थ्रू प्रॉफिट कमाती है वो जेनेटिक इंडस्ट्री होती है, जैसे कि नर्सरीज़, पोल्ट्री फार्म्स, कैटल ब्रीडिंग फार्म्स। समझ गए। अब जो हमारी तीसरी इंडस्ट्री है वो है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। दोस्तों, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ वो इंडस्ट्रीज़ होती है जो कच्चे माल या आधे तैयार माल को लेकर उसको पूरा तैयार करती है और फिर उसे प्रॉफिट कमाती है। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ बहुत तरह की होती है, जैसे सीमेंट इंडस्ट्री, टेक्सटाइल इंडस्ट्री, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री, और भी कई तरह की ऐसी इंडस्ट्रीज़ होती हैं। ठीक है, और चौथी इंडस्ट्री है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री निर्माण कार्य करती है। इनका काम होता है बिल्डिंग्स बनाना, ब्रिजेस, डैम्स, रेलवे लाइन, रोड्स और ऐसी ही कई तरह की चीज़ें उनका निर्माण करती है, जैसे L&T ग्रुप, टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड, हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी। तो ये चारों इंडस्ट्रीज़ जो है वो प्रोडक्शन का काम करती है। लेकिन ज़रा सोचिए कि ये इंडस्ट्रीज़ जिन चीज़ों का प्रोडक्शन करती है वो चीज़ें अगर कस्टमर तक पहुँचे ही ना तो क्या फ़ायदा। इसलिए इन प्रोडक्ट्स को कस्टमर तक पहुंचाने के लिए अलग अलग तरह के प्रोसेस का यूज़ किया जाता है, जिसे हम कॉमर्स कहते हैं। प्रोडक्ट को कस्टमर तक पहुंचाने के लिए दो बातें बहुत ज़रूरी हैं। एक कि कोई उन चीज़ों को प्रोड्यूसर से ख़रीद कर कस्टमर को बेच सके, और दूसरा ऐसी फैसिलिटीज़ जिससे कोई भी सामान एक जगह से दूसरी जगह तक आसानी से पहुँचाया जा सके। यानी कि दो एस्पेक्ट्स होते हैं, परचेज एंड सेल ऑफ गुड और स्मूथ एंड अनइंटरप्टेड फ्लो ऑफ गुड। इन एस्पेक्ट्स के बेस पर कॉमर्स के दो मेजर पॉइंट होते हैं। पहला ट्रेड और दूसरा एड्स टू ट्रेड। ट्रेड का मतलब है प्रोड्यूसर से सामान खरीद कर कस्टमर्स को बेचना। जो लोग ट्रेडिंग करते हैं उन्हें ट्रेडर या मिडल मैन भी कहते हैं। अब दोस्तों, जो ट्रेड है वो दो तरह के होते हैं। पहला, इंटरनल ट्रेड। अपने देश के अंदर जब हम ट्रेडिंग करते हैं तो उसे हम इंटरनल ट्रेड कहते हैं, यानी खरीदने वाला और बेचने वाला दोनों एक ही कंट्री के होते हैं। और दोस्तों, दो तरह के लोग इंटरनल ट्रेड करते हैं। पहला होलसेलर और दूसरा रिटेलर। होलसेलर बहुत सारा माल एक बार में ख़रीद लेता है, इससे उसकी कॉस्ट कम हो जाती है और वो होलसेलर उस माल को रिटेलर को बेच देता है और प्रॉफिट कमाता है। अब रिटेलर होलसेलर से ज़रूरत के हिसाब से, मतलब मार्केट के डिमांड के हिसाब से ख़रीद लेता है और फिर डायरेक्ट कस्टमर को बेचकर प्रॉफिट कमाता है। दूसरा ट्रेड होता है एक्सटर्नल ट्रेड। एक्सटर्नल ट्रेड का मतलब है फॉरेन ट्रेड या इंटरनेशनल ट्रेड। इसके अंदर 3 पॉइंट होते हैं। इंपोर्ट, दूसरे देश से किसी चीज़ को खरीद कर अपने देश में बेचना इंपोर्ट होता है, और देश में बनी चीज़ों को दूसरे देश की मार्केट में बेचना एक्सपोर्ट होता है। ठीक है। और अब तीसरा जो है उसके बारे में आप शायद ही जानते होंगे, वो है री एक्सपोर्ट। इसमें क्या होता है कि दूसरे देश से प्रोडक्ट को इंपोर्ट किया जाता है और उसी प्रोडक्ट को कीमत बढ़ाकर किसी दूसरे देश में एक्सपोर्ट कर दिया जाता है और प्रॉफिट कमाया जाता है। इस तरह से एक प्रोड्यूसर प्रोडक्शन करता है और एक ट्रेडर उस प्रोडक्ट को कस्टमर तक पहुंचाता है।
अब आता है दूसरा एस्पेक्ट, स्मूथ एंड अनइंटरप्टेड फ्लो ऑफ गुड। अब देखिए, माल बनकर तैयार हो गया, पर समस्या ये है कि माल बना है गुजरात में और पहुंचाना है दिल्ली, और अगर दिल्ली पहुंच भी गया वहां पर वो बिकेगा या नहीं इसकी कोई गारंटी नहीं है। इसी के लिए होता है एड्स टू ट्रेड, 5 ऐसे पॉइंट जो माल को गुजरात से दिल्ली पहुंचा भी देंगे और उसको बेचने में मदद भी करेंगे। तो पहला पॉइंट है ट्रांसपोर्टेशन। अब ऐसा तो ज़रूरी नहीं है कि जो प्रोडक्ट जहां बना है वहीं पर बिकेगा, तो उस प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाया जाता है। इस प्रोसेस को ट्रांसपोर्टेशन कहते हैं। अब मैं आपको बता दूं, ट्रांसपोर्टेशन 3 तरह के होते हैं। पहला लैंड ट्रांसपोर्टेशन, जिसके अंदर आता है रोड बाय रोड यानी कि ट्रक्स, और दूसरा आता है ट्रेन। फिर आता है एयर ट्रांसपोर्टेशन यानी कि एरोप्लेन, और फिर आता है वाटर ट्रांसपोर्टेशन यानी कि शिप। अब माल दिल्ली पहुंच गया, अब एकदम से तो कस्टमर मिलता नहीं है, 1 महीना भी लग सकता है, 2 महीने भी लग सकते हैं, और ऐसे तो माल ख़राब भी हो सकता है। इसलिए आपके माल को सेफ रखने के लिए वेयर हाउस होते हैं, क्योंकि जब तक आपका प्रोडक्ट बिक ना जाए तब तक उसको संभाल कर रखना बहुत ज़रूरी है। इसलिए प्रोडक्ट को वेयर हाउसेज में रखा जाता है और प्रोडक्ट की देखभाल की जाती है ताकि वो ख़राब ना हो जाए। लेकिन इतना सब करने के बाद भी मुसीबतें ख़त्म नहीं होती। हो सकता है कि काफ़ी टाइम तक प्रोडक्ट बिक ना पाए और ख़राब हो जाए, हो सकता है कि वेयर हाउस में आग लग जाए, कुछ भी हो सकता है। तो अब आप क्या करोगे? इंश्योरेंस। अगर गलती से भी प्रोडक्ट डिस्ट्रॉय हो जाए, आग लग जाए या चोरी हो जाए, यानी कुछ भी दुर्घटना हो जाए, तो इंश्योरेंस कंपनीज आपके लॉस को कवर करेगी और आपके रिस्क को कम करेगी। अब अगला स्टेप है एडवर्टाइजिंग। अब कोई भी कस्टमर आपका प्रोडक्ट तभी तो खरीदेगा ना जब उसको पता होगा कि ऐसा कोई प्रोडक्ट मार्केट में है भी, यानी कस्टमर को प्रोडक्ट की नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके लिए प्रोडक्ट की एडवर्टाइजमेंट करना बहुत ज़रूरी है। एडवर्टाइजमेंट करने के लिए बहुत तरीके हैं, जैसे टीवी, रेडियो, न्यूज़पेपर, मैगज़ीन्स और आजकल तो सोशल मीडिया भी है। ठीक है, इससे कस्टमर को आपके प्रोडक्ट की नॉलेज होगी और वो प्रोडक्ट खरीदने को तैयार होगा। तो इस तरह से एक इंडस्ट्री प्रोडक्शन या सर्विस को मैन्युफैक्चर करती है और मिडल मैन उस प्रोडक्ट को कस्टमर तक पहुंचाता है। मैन्युफैक्चरिंग से लेके सेल तक हर पॉइंट एक दूसरे पर निर्भर होता है। जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में कहा था, जीव जीवस्य जीवनम, यानी एक दूसरे पर निर्भर होना। तो आज यहीं ख़त्म करते हैं। हमारी अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे बिज़नेस का फॉर्म किस तरह का होता है। तो उस वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और इस बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि हमारी आने वाली हर यूज़फुल वीडियोज़ की अपडेट आपको मिलती रहे। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर करके दूसरों की हेल्प कीजिए ताकि हमारा देश व्यापार की राह पर चलकर आगे बढ़ सके। आपका एक शेयर आपका योगदान है देश के विकास के लिए। और हाँ, आप हमें इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं। नमस्कार।